Hello learners, welcome back here. So in the last video we have discussed scheduling queues, and now in this video I'll be discussing schedulers. What are the different schedulers that are actually working behind the state transition of the process? ठीक है, तो first, so as you all know, जैसा कि हमने discuss किया कि process migrates between the various scheduling queues throughout its lifetime. The operating system must select processes from these queues in some fashion. So the selection process is carried out by the appropriate scheduler. So what are those schedulers? We will be discussing it one by one. So one, the first scheduler is long term scheduler. This scheduler works here. The processes which are ready to be executed, but they are waiting there in the secondary memory. So there must be some decision to decide which processes to be selected to bring into the main memory. तो वो जो decision का factor है, जो कौन decision लेगा कि किन processes को लाना, if there are 100 processes but you cannot accommodate all those 100 processes in the main memory, you can only accommodate 10 processes, so based on the size, so it is not fixed actually, तो 10 processes ही accommodate, just assume if 10 processes can only be accommodated, so that scheduler which is picking up the processes from the secondary memory which are ready to be executed should pick those 10 processes based on some criteria. So the scheduler which picks the processes from the new state and bring those processes into the main memory is known as long term scheduler. ठीक है, तो लॉन्ग टर्म शेड्यूलर का काम क्या है, जो प्रोसेसेस सेकेंडरी मेमोरी में है वेट कर रहे हैं और उनको आपको लेकर आना है मेन मेमोरी में, तो वो जो डिसीजन है वो लॉन्ग टर्म शेड्यूलर लेता है. ओके, देन देयर इज अ नेक्स्ट शेड्यूलर, दैट इज शॉर्ट टर्म शेड्यूलर. शॉर्ट टर्म शेड्यूलर कहाँ पे काम करता है, हमको और कहाँ पे डिसीजन लेने की जरूरत पड़ती है, व्हेन यू हैव brought those processes from the secondary memory to the main memory. Now those processes which are given the main memory and ready and waiting there in the ready state to be assigned to the processor. तो ये जो processes हैं, अब इनमें से किसको select करना है will be decided by the short term scheduler. Short term scheduler will select or picks up the processes that are ready to execute and allocates the CPU to one of them. ठीक है, so as you can see the primary distinction between these two scheduler is the frequency of their execution. How the frequency? देखो, जो short term scheduler है it must select a new processes for the CPU very frequently, क्योंकि CPU बहुत ही frequent, CPU की speed तो आप जानते ही है, ठीक, gigahertz में होती है, तो CPU बहुत ही frequently नए नए processes पे काम कर रहा है based on some time quantum, or it can execute a process very frequently, you will select the processes from here and there. तो short term scheduler को बहुत ही short duration में decision लेना पड़ेगा, इसलिए उसका नाम है short term, short time के लिए it has to take decision very frequently, right? Whereas the long term scheduler executes much less frequently. कैसे, देखो एक बार 10 प्रोसेसेस आ गए और अभी स्पेस नहीं है, जब तक उसमें से एक प्रोसेस टर्मिनेट नहीं हो जाता तो उसका स्पेस आप रिक्लेम नहीं कर सकते. ठीक है, दैट स्पेस कैन नॉट बी यूज बाय अदर प्रोसेस, सो यू कैन नॉट लोड एनी अदर प्रोसेस. टिल दैट टाइम आपके लॉन्ग टर्म शेड्यूलर को वेट करना पड़ेगा कि कोई एक प्रोसेस टर्मिनेट हो जाए, राइट. सो देयर मे बी मिनट्स बिटवीन द क्रिएशन ऑफ न्यू प्रोसेसेस इन द सिस्टम बिकॉज द लॉन्ग, तो इस तरीके से हम लोग क्या कह सकते हैं, द लॉन्ग टर्म शेड्यूलर कंट्रोल्स द डिग्री ऑफ मल्टी प्रोग्रामिंग. इट कंट्रोल्स द डिग्री ऑफ मल्टी प्रोग्रामिंग. ठीक है, व्हाट इज डिग्री ऑफ मल्टी प्रोग्रामिंग, द नंबर ऑफ प्रोसेसेस इन मेमोरी. ठीक है, इफ द डिग्री ऑफ मल्टी प्रोग्रामिंग इज स्टेबल देन द एवरेज रेट ऑफ प्रोसेस क्रिएशन मस्ट बी इक्वल टू द एवरेज डिपार्चर रेट ऑफ द प्रोसेसेस लीविंग द सिस्टम. तो लॉन्ग टर्म शेड्यूलर विल ओनली बी इन्वोक्ड व्हेन द एनी प्रोसेस लीव्स द सिस्टम. ठीक है, बिकॉज ऑफ दिस लॉन्गर इंटरवेल बिटवीन एग्जीक्यूशन द लॉन्ग टर्म शेड्यूलर कैन अफोर्ड टू टेक मोर टाइम टू सेलेक्ट अ प्रोसेस फॉर एग्जीक्यूशन. ठीक है, मतलब शॉर्ट टर्म शेड्यूलर से थोड़ा ज्यादा टाइम ले सकता है डिसीजन के लिए कि कौन से प्रोसेस को मैं लेकर आऊं, तो थोड़ा ज्यादा टाइम ले सकता है क्योंकि बहुत बहुत देर में वो एग्जीक्यूट हो रहा है, तो उसको डिसीजन लेने में टाइम लगेगा तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो डिसाइड करके रख सकता है. ठीक है,
तो अपार्ट फ्रॉम डिग्री ऑफ मल्टी प्रोग्रामिंग विच इज मेंटेन बाय द लॉन्ग टर्म शेड्यूलर, लॉन्ग टर्म शेड्यूलर को ये भी इंश्योर करना पड़ेगा कि अवर द रेडी स्टेट में जितने भी प्रोसेसेस हैं दैट शुड बी द मिक्सचर ऑफ सीपीयू बाउंड एंड आईओ बाउंड प्रोसेसेस. तो सीपीयू बाउंड प्रोसेसेस कौन से प्रोसेस होते हैं? दोज प्रोसेसेस विच नीड्स और विच एग्जीक्यूट्स और जनरेट्स आईओ रिक्वेस्ट इनफ्रीक्वेंटली. ठीक है, जो सीपीयू जो यूजिंग मोर ऑफ इट्स टाइम डूइंग कंप्यूटेशन देन एन आईओ बाउंड प्रोसेस. ठीक है, और आईओ बाउंड प्रोसेसेस किसको बोलते हैं? द प्रोसेसेस विच आर स्पेंड्स मोर ऑफ इट्स टाइम डूइंग आईओ देन इट स्पेंड्स डूइंग कंप्यूटेशन. सो इस टाइप के दो टाइप के प्रोसेसेस हो सकते हैं. कुछ आईओ ऑपरेशन ज्यादा परफॉर्म करेंगे, कुछ सीपीयू में ज्यादा परफॉर्म करेंगे. तो द रेडी स्टेट में जितने प्रोसेसेस हैं it must be the mixture of it must be good process mix of IO bound and CPU bound process. क्यों? क्योंकि अगर सारे ही CPU bound process होंगे तो सारे IO devices तो free ही रह जाएंगे, right? और सभी के सभी अगर IO bound processes होंगे तो CPU तो idle ही रह जाएगा, उसके पास ज्यादा काम करने के लिए नहीं होगा. सब यहां आएंगे सारे CPU bound and IO bound process, but after some time if they all are IO bound process it will be allocated to the CPU and then वेट में चले जाएंगे, एलोकेटेड देन वेट. तो पूरे टाइम आईओ डिवाइसेस बिजी रहेंगे, सीपीयू बैठा रहेगा. और अगर सीपीयू बाउंड होंगे तो ये सारे खाली रहेंगे. ठीक है, सीपीयू के पास बहुत ज्यादा काम करने के लिए होगा, है ना. और रेडी स्टेट में वही प्रोसेस होंगे जो सीपीयू में रन करना चाहते हैं. जो प्रोसेसेस आईओ डिवाइसेस में एक्सेस करना चाहते हैं दे विल गो एंड वेट देयर इन द वेट और ब्लॉक्ड स्टेट. सो इन दिस वे the long term scheduler maintains the degree of multi programming as well as the good process mix of io bound and cpu bound processes. okay, and short term scheduler is what which must select a new process for the cpu. a process may execute for only a few millisecond before waiting for an io request. theek hai, so often the short term scheduler executes at least once every 100 millisecond. to agar short term scheduler ko हर एक 100 मिलीसेकंड में काम करना पड़ रहा है और अगर उसको डिसीजन लेने में 10 मिलीसेकंड लगते हैं तो टोटल 110 ठीक है मिलीसेकंड टाइम लग गया उसको एक्चुअली प्रोसेस को शेड्यूल करने में, राइट. तो ये शॉर्ट टर्म शेड्यूलर है, इसलिए उसका नाम भी शॉर्ट टर्म है. ठीक, देन वन मोर शेड्यूलर इज देयर, दैट इज मीडियम टर्म शेड्यूलर. आपको ये बताया था मैंने कि वेन द प्रोसेसेस आर वेटिंग और वेटिंग देयर इन द रेडी स्टेट और इन द वेट स्टेट, अगर हाई प्रायोरिटी प्रोसेस आता है तो हमको रूम बनाना पड़ेगा मेन मेमोरी में. तो वी स्वैप आउट सम ऑफ द प्रोसेसेस फ्रॉम द मेन मेमोरी और सस्पेंड सम ऑफ द प्रोसेसेस फ्रॉम द मेन मेमोरी, दैट कैन बी फ्रॉम द वेट स्टेट और फ्रॉम द रेडी स्टेट टू द सेकेंडरी मेमोरी. ठीक है, तो ऐसे प्रोसेसेस को किन प्रोसेसेस को लेके जाना है विल बी डिसाइडेड बाय द मीडियम टर्म शेड्यूलर. ठीक है, तो द मीडियम टर्म शेड्यूलर removes the processes from memory and thus reduces the degree of multiprogramming. Processes which are removed, that process can be reintroduced into the memory and its execution after some later time and can be continued where it left off. This scheme is actually called swapping. The suspending and then resuming is called swapping. Swap out and swap in. So, kis process ko मेन मेमोरी से हटा के सेकेंडरी मेमोरी में ले जाना है, सोते हुए प्रोसेस को कि जगे हुए प्रोसेस को. ठीक, तो किसको लेके जाना है विल बी डिसाइडेड बाय द मीडियम टर्म शेड्यूलर. ओके, सो द प्रोसेस इज स्वेप्ड आउट एंड इज लेटर स्वेप्ड इन बाय द मीडियम टर्म शेड्यूलर. सो ऑल दोज डिसीजन विच आर रिक्वायर्ड फॉर दोज डिसीजन विल बी टेकन बाय द मीडियम टर्म शेड्यूलर. सो वी हैव दीज थ्री टाइप्स ऑफ शेड्यूलर विच आर रनिंग विच आर वर्किंग बिहाइंड दिस transitions of a process from one state to another with the operating system. So you must keep in mind the long-term scheduler maintains the degree of multiprogramming and good process mix of IO bound and CPU bound process, and short-term scheduler will shortly or very frequently works to schedule the process from the ready state to the run state, and the medium-term scheduler swap out some of the process from main memory to the secondary memory and swapped in those processes later on. So that they can continue from where it left off. So these are the three schedulers. Okay, hope you have understood something. Thank you so much.